बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कि उम्मीद करना सारे दोस्त भरा ठीक ठाक होंगे तो जो दोस्त भरा चैनल पर नए चैनल में कर लो सबसक्राइब तो वीडियो में कर दो लाइक। अज की वीडियो अपन करनी जी शुरू। सफ़र कर रहे हैं, बाकी रह गया जी अपना सफ़र 200 किलोमीटर। डीजल भी आप अबहा तो फुल करा लिया। सारा सरकार इलाका जो पहाड़ी इलाका ही है, चढ़ाइया लथाइया ने सारा स्पीड के 80 की स्पीड। इधर मजरे भी है, पैलियां भी सरकार है। की लाया ने इधर सारा पेंडू सिस्टम ही है ना। इधर इन्होंने थले जगह लग रही है कितने उत्ते जड़ा ना बना दे। चौधरी इरफान वेख माहौल उत्थे लेटियां लै हुण कल्ले ही उदों नहाइए चली आइए चलिए। वैसे नहीं मैं थकिया ना मैं नहीं जाना अज। हुण उत्थे कल्ला बैग लेटियां लै। इत्थे मौसम भी इंजे ने जिवें मरी वाला मौसम, जिवें कश्मीर वाला मौसम। तो सरकार इधर दा जिहड़ा मशहूर फल है ना वो नार ही है। हर गड्डी दे नार सरकार लगे ने। वेखो नार नार ही नजर आउंदे पे। इरफान हुंदा ते उहनूं किस बाग च वाड़ दे है लिया ला के, क्योंकि उन्हें हिम्मत करनी ही है। नहीं तो नहीं जाना। कैसे कैसे बंगले बना खड़े ने चौधरी। नजरान नूं सरकार राह जांदा ते नजरान जिहड़ा यमन दी बार्डर ते आ, ठीक है। यमन दी बार्डर कोल है नजरान।
नजरान तो अगे कुछ भी नहीं, नजरान तो अगे हुण यमन ही है। ये आखिरी शहर है नजरान। स्पीड आ गई जे, अगे पेट्रोल पंप आ गया जे सरकार, तो अगे जंप भी आ गए जे स्पीड ब्रेकर। बाबा जी आप तफ्तीश क्रॉस करके जजान वाली तो जजान दाखिल हो गया पहाड़ों के चढ़ाइयाँ लै रहे हैं, थले जा रहे हैं। लग जाती है गड्डी, नाल गड्डी स्लिप नहीं होंगी, नाले जो फाड़ा सर्विस होंगी उन्होंने ही ब्रेक मार लेंदी है गड्डी। भी आप पहुँच गए कबूतर कबूतर। काम देने रफाना भी बेच लिया जी माशाल्लाह आप पहुँच गए हैं जी नजरान। ठीक है, नजरान आप पहुँच गए हैं। सामने नज़र आ रहे हैं पहाड़, इन्हों तो दूसरी साइड तो समझ लो कि हूँ जड़ा ना सरकार यमनी जगे। ठीक हो गया जी, आप पहुँच गए पहाड़ों तो साइड तो यमन, इधर नजरान है सऊदी अरेबिया। 60 तरह 20 मॉडल गड्डी साफ ही। हाँ जी बाबा जी आप पहुँच गए हैं। ठीक है, नजरान गड्डी आप गड्डी लै के आए हैं, छोटे संदूक वाली फाइबर वाली। इतने जाओगे भाईए तो यह लैके तो कोल चलांगे। ठीक हो गया, यह गड्डी आप इतने खड़ी करांगे क्योंकि इतने तारां शारां ने तो बूटे वगैरह होंगे तो गड्डी है उतों लग जाती है वड्डी है, तो उन्होंने देंगे आप, ए वाली लैके जदे चलांगे। ठीक हो गया जी।